घूमने आया था, काम में लगा दिया। गेहूं का खेत काटना है। देखो भाई कैसे फटाफट कट रही है फसल। ये मेहनत देखकर ही पता चलती है किसान कितना मेहनती होता है। चलो हम भी थोड़ा ट्राई कर लेते हैं। अरे भाई ये इतना आसान नहीं है। आज का खेत वाला अनुभव जबरदस्त रहा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और फॉलो जरूर करना।